सो हाय फ्रेंड, वेलकम टू UBTG। एक लेनोवो का लैपटॉप है, इसका मॉडल नंबर है V110। तो इसमें हम कैसे रैम को अपग्रेड करें वो हम देखेंगे। एक बार मॉडल नंबर देखिए, यहाँ पे लिखा है V110। तो ये जो रैम होता है ये वाला इंटरनल रैम है, तो इसीलिए हमको लैपटॉप को टोटली खोलना पड़ेगा। लैपटॉप को खोलने के लिए पीछे जितना सारा स्क्रू है उसको आप खोलना होगा। तो हम ऑल स्क्रू को अभी निकल दिया। अभी डीवीडी को ओपन कीजिएगा। ऐसे देखिए, डीवीडी का नीचे 2 स्क्रू होगा, एक स्क्रू ये है, एक स्क्रू ये है। आपको ये 2 स्क्रू भी खोलना होगा। दो स्क्रू हम निकल दिया। इसके बाद ये जो पीछे वाला कवर है ये उठेगा, तो हम पीछे कवर को उठाते हैं। ये वाला मेरा रैम स्लॉट है, इसमें हम रैम अपग्रेड करेंगे। तो मेरे पास अभी सैमसंग का 4GB रैम है, ये DDR4 का रैम होता है। तो इसी को हम डालेंगे लैपटॉप में। आप ऐसे हार्ड डिस्क रिप्लेसमेंट भी कर सकते हो। हार्ड डिस्क का एक स्क्रू होता है इधर, स्क्रू निकल के हार्ड डिस्क को ऐसे ओपन करना होता है। तो आप ऐसे भी हार्ड डिस्क को चेंज कर सकते हो। फिर से मैं असेंबल कर देता हूँ। एक कनेक्टर को मैंने खोला था, तो ये मैं फिर से लगा देता हूँ। ये वाला साउंड का अडेप्टर होगा, शायद ये साउंड का कनेक्टर होगा। ये साउंड पोर्ट है, ये जो हेडफोन का पोर्ट है इसी का कनेक्टर यही है। तो मैंने खोला था इसीलिए मैंने फिर कनेक्ट कर दिया। तो बिल्कुल देखिए, मेरा रैम अपग्रेड हो गया। तो ऐसे हम रैम को अपग्रेड करते हैं, उसके बाद हम पैक कर देंगे। हम ऑल स्क्रू को लगा देंगे, जो जो स्क्रू खुले थे वो स्क्रू लगा देंगे।
Please visit our description for any product related query. फ्रेंड, ये चैनल को आप सब्सक्राइब करने मत भूलिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक बार लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन को एक बार क्लिक कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।